तो नहीं खुद ही जोड़ लेंगे हम ऑफिस में जाके। इस तरह उठानी आसान होगी, इस तरह कैसे डब्बा उठाएंगे? चलो फिर उसको कह दो कि वो कोई चीज बीच में काम हुई क्या करेंगे? नहीं काम होगी। तो ये कुर्सी जुड़वा रहे हैं क्योंकि ये कोई दुबई तो है नहीं। हाँ जो कल को हमें कोई वारंटी मिले या कुछ, हाँ तो ये जोड़ के हमें चाइना माल है, चाइना माल है ये। बाद में इसमें कोई भी चीज एक पेज भी कम हो गया तो कुर्सी ऐसे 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 हिलती फिरेगी। उर्दू पंजाबी मिक्स होगी, गुलाबी उर्दू। यस। तो भैया हम भी तो पालपुर से ही हैं, आपके इलाके से सिर्फ 300 किलोमीटर पीछे। एक और खुशी की बात बताते हैं, जो हमारा 100 नहीं चल रहा था वो भी हमने चला दिया। दिखाना जरा चेन, ये देखें वो हमने फटा हुआ 100 का डॉलर भी चला दिया है। और उन्हीं पैसों से अब हम ये चेयर भी ले रहे हैं और चेयर हम अभी इन्हीं से जुड़वाएंगे। हम क्यों मेहनत करें यार इतनी है। साहब ये खुद रूम में बैठ के जोड़ लेना, सारी चीजें पूरी हैं, पेज कावले हर चीज ओके है। डब्बा उठा लेते हैं बस हम।